हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। बात कर रहे हैं आरपीएफ की वैकेंसी की बात कर रहे हैं, जिसका बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार हो रहा था और ये आज की डेट पे वैकेंसी आ चुकी है। अब साइड अपडेट हो गई है, आप देख पा रहे हैं। ये भारतीय रेलवे की इंडियन रेलवे साइट है और इसमें दे रखा है लिंक फॉर कांस्टेबल रिक्रूटमेंट एंड लिंक फॉर सब इंस्पेक्टर रिक्रूटमेंट, यानी आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की वैकेंसी आ चुकी है दोस्तों। तो पूरी डिटेल के साथ मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये गुड न्यूज़। चलिए देख लीजिए, पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। फीस क्या है, फिजिकली एलिजिबिलिटी क्या है, आप इसके लिए कब तक फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं, लास्ट डेट क्या है, पूरी डिटेल के साथ मैं आपको इस वीडियो को दिखाने वाला हूँ। चलिए, हाँ तो दोस्तों, आरपीएफ कांस्टेबल एसआई रिक्रूटमेंट 2018 टोटल जो पोस्ट है आपकी वो है 9,739, यानी 9,739 पोस्ट है। और इसमें पूरी 100% इन 100% सही जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी कि एज लिमिट क्या रखी गई है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं हैं, फिज़िकली एलिजिबिलिटी क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। बस आप देखते रहिए पूरी वीडियो को, ठीक है। अगर आप हमसे नहीं जुड़े हैं तो नीचे सब्सक्राइब की आपको बटन दिख रही होगी रेड कलर की, उसको दबा करके दोस्तों बेल आइकन को दबा लें। अगर बेल आइकन को आपने दबा लिया है तो टाइमली नोटिफिकेशन इसी प्रकार से आपको मिलती रहेंगी और सरकारी नौकरी से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन आती है वो सबसे पहले मेरे चैनल पे आपको अपडेट मिल जाएगी। अगर नोटिफिकेशन बेल आपने दबा रखी है तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी दोस्तों। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। टोटल पोस्ट इसमें जो है वो 9,739 पद हैं। इसमें मैं बता चुका हूँ। सब इंस्पेक्टर यानी एसआई की कितनी पोस्टें हैं, 1,120 पोस्टें हैं इसमें। और कांस्टेबल की कितनी है, 8,619 पोस्टें हैं। एज लिमिट क्या है एसआई के लिए, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, एलिजिबल हो तो ही अप्लाई करिएगा। एक भी दिन अगर कम हुआ, 20 वर्ष अगर आपकी आयु नहीं है तो आप इसके लिए अप्लाई ना करिएगा, ठीक है। चलिए, तो आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। 18 से 25 मांगी गई है, ठीक है। अच्छा, बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की। तो एलिजिबिलिटी के लिए सब इंस्पेक्टर यानी एसआई के लिए बैचलर डिग्री मांगी गई है। बैचलर बीए बीएससी आपने जो भी कर रखा है, उस अगर कर रखा है, पास आउट हैं आप, 2018 पास आउट हैं, 2017 पास आउट हैं। अगर आपकी जो एज लिमिट है 20 से 25 है तो आप ज़रूर अप्लाई करें दोस्तों, ठीक है। इसके लिए बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। कांस्टेबल के लिए बात कर लें तो इसके लिए केवल 10th पास मांगा गया है। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, 8,619 पोस्ट हैं, बिल्कुल अप्लाई करिए। चलिए आगे जानकारी ले लेते हैं। कांस्टेबल में कितनी वैकेंसी है, फीमेल कैंडिडेट की कितनी वैकेंसी होगी और मेल कैंडिडेट की कितनी कितनी वैकेंसी है। तो इसमें फुल डिटेल कांस्टेबल वैकेंसी की, ठीक है। तो इसमें ये जो जोन नेम दिए गए हैं, किस किस जोन में आपको अगर वैकेंसी अप्लाई करते हैं, वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हैं या आप सिलेक्टेड होते हैं तो किस किस जोन में आपकी जॉब लग सकती है, तो ये जोन दिए गए हैं, ठीक है। क्योंकि ये इंडियन रेलवे की वैकेंसी है तो कोई एक सिलेक्टेड जोन नहीं है, कई सारे जोन्स हैं इसमें। तो कहीं पर ऐसा नहीं है कि इक्वल वैकेंसी है, कहीं कम है तो कहीं ज़्यादा है, ठीक है। तो इसमें मेल कैंडिडेट आप देख रहे हैं, मेल कैंडिडेट की वैकेंसी और फीमेल कैंडिडेट की वैकेंसी। जनरल और ओबीसी एससी एसटी की सारी वैकेंसीज़ मैंने यहाँ पर शो कर रखी है। वीडियो को पॉज करके आप देख लीजिएगा, ठीक है। अगर मैं एक एक वैकेंसी बताऊँगा यहाँ पर तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी दोस्तों, और ये आपके लिए केवल नॉलेज के लिए है। पूरी जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप फॉर्म अप्लाई करने जा रहे हैं, तो पूरी जानकारी ले लीजिए, ठीक है। टोटल पोस्ट जो कांस्टेबल की है वो 8,619 पोस्ट हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस क्या होगी। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करी जाए तो जनरल और ओबीसी के लिए 500 रुपये होगी और एससी एसटी के लिए 250 रुपये होगी। ऑल फीमेल जो कैटेगरी कैंडिडेट्स हैं जो अप्लाई करेंगे उनको 250 रुपये फ़ीस पे करनी होगी। जो माइनॉरिटी ईबीसी हैं वो भी 250 रुपये फ़ीस पे करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं फिजिकली एलिजिबिलिटी। फिजिकली एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो बहुत ही ज़रूरी है, आप इसके लिए फिजिकली एलिजिबल हैं या नहीं हैं इसको देखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। तो कैटेगरी क्या है, हाइट देखा जाएगा, चेस्ट देखा जाएगा, रनिंग कैसी है आपकी, लॉन्ग जंप कितनी है, हाई जंप कितनी है, ठीक है। तो पहले बात कर लेते हैं मेल कैंडिडेट की। मेल कैंडिडेट में जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 165 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और 80 से 85 उनका चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। एससी एसटी की बात करें तो 160 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और
76 से 81 इनका चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, रनिंग की बात की जाए तो 1600 मीटर 5 मिनट 45 सेकंड में आपको कंप्लीट करनी होगी। लॉन्ग जंप की बात करी जाए तो 14 फीट, हाई जंप की बात करी जाए तो 4 फीट। चलिए फीमेल कैंडिडेट की बात कर लेते हैं। फीमेल कैंडिडेट के लिए जनरल और ओबीसी 157 सेंटीमीटर, और इनका चेस्ट के लिए कोई भी यहाँ पर नहीं दे रखा है, ठीक है। तो केवल इनकी हाइट ली जाती है, फीमेल कैटेगरी की हाइट, और यहाँ पे SC/ST के लिए केवल हाइट 152। बात कर रहे हैं इसकी फीमेल कैटेगरी के लिए जो रनिंग होगी वो रनिंग क्या होगी, 800 मीटर इनको दौड़ना होगा 3 मिनट 40 सेकंड में, ठीक है। और लॉन्ग जंप 9 फीट, हाई जंप 3 फीट, ठीक है। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिएगा। दोस्तों अगर आप हमसे नहीं जुड़े हैं तो ऐसी आपको नीचे रेड कलर की बटन दिख रही होगी, तो उसको दबा के जुड़ जाएं, सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। और RPF से रिलेटेड जो भी अभी लेटेस्ट में न्यूज़ आएंगी या जो भी न्यूज़ आएंगी वो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दोस्तों दबाइएगा सब्सक्राइब करने के बाद में। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, आपका दिन शुभ रहे।